हेलो गाइस, आज मुसाफिर फूडी खुद बना रहा है चीज मैगी। तो मैं आपको दिखाता हूँ कि कैसे हम बना रहे हैं मैगी। ये मैंने प्याज और टमाटो मैगी ऐड कर रहा हूँ। फाइनली मैगी डाल दी है। मैगी मसाला मैगी मसाला जो कि थोड़ा सा चटपटा कर देगा। मैगी मसाला भी डाल दिया। चीज मैगी स्लाइस डालेगा।